एक छोटे से गांव का नाम था सुंदरपुर। गांव चारों तरफ से हरियाली से घिरा हुआ था। कच्ची सड़कें, नीम के पेड़ और नदी का ठंडा पानी। गांव में दो अच्छे दोस्त रहते थे, चिंटू और गुड़िया। दोनों एक साथ स्कूल जाते, खेतों में खेलते और नदी के पास मिट्टी के घर बनाते। एक दिन की बात, चिंटू और गुड़िया खेतों में खेल रहे थे। अचानक गुड़िया की नजर पड़ी एक छोटी सी इंजर्ड चिड़िया पर। उसका पंखा जरा सा चोट लगा था। गुड़िया बोली, चिंटू, हमें इसे बचाना होगा। चिंटू ने तुरंत अपनी टोपी उतारी और चिड़िया को उसमें रख लिया। दोनों दौड़ते हुए अपने दादी माँ के पास गए। दादी माँ ने हल्दी और नरम कपड़े से उसकी देखभाल की। 2-3 दिन बाद चिड़िया बिल्कुल ठीक हो गई और फिर से उड़ाने लगी। चिंटू और गुड़िया बहुत खुश हुए। चिंटू बोला, देख गुड़िया, हमने इसकी मदद की और अब ये कितनी खुश है। गुड़िया मुस्कुराते हुए बोली, गांव की सबसे सुंदर बात यही है, यहाँ सब एक दूसरे की मदद करते हैं। और चिड़िया रोज सुबह उनके घर की छत पर आकर चुन चुन करके गीत गाती थी। वन मोरल सीख, छोटी सी मदद किसी की जिंदगी बदल सकती है।